हेलो गाइस, तो आज हम टाइपराइटर के बारे में बताने वाले हैं। तो एक भैया आपको टाइपराइटर के बारे में बताएंगे, आइए जाने। तो भाई बताओ आप टाइपराइटर के बारे में, ये कैसे चलता है, कैसे टाइपिंग होती है और कैसे इसका यूज क्या है? यूज किया जाता है। देखो सर्वप्रथम आपको स्क्रॉल करना है, इसको है ना, और ऐसे ओपन करना है पेज के हिसाब से, पहले पूरा कर दो ओपन। हाँ। फिर अच्छा, इसके अंदर एक इसको कुंडी को ओपन करना है इधर उधर पेज के हिसाब से, जैसा पेज हो वैसा। जैसे ये ठीक है, भाई इसके पेज अंदर- डाल रहा है, देखो फिर इसके अंदर पेज डालना है आपको। ये पेज डाल दिया भाई ने। आप देखो ये पेज तिरछा है, इसकी उंगली है, इसको इन दोनों का यूज करना है आपको। ये देखो पेज जैसे तिरछा उल्टा सीधा डल गया और जैसे टेढ़ा आप मेढ़ा। देखो ये तो ये देखो इस कुंडी का यूज कर, इस कुंडी को ऐसे करके और इसको जैसे ये अब देखो सही से हो लूज गया है। होकर और ये सही हो गया पेज। ये देखो फिर वापस इनको लॉक दे दो। ये लॉक दे दिया भाई ने। और देखो ये देखो इसका यूज होता है गैप देने के लिए। जैसे आप देखो, मैं ये का गैप देखना बताऊँ। देखो क्यों लिखा है, ये बहुत कम गैप ले रहा ये है। भाई ने क्यों लिख दिया इधर। तो बहुत कम गैप ले रहा है, इसलिए आप है ना ज़्यादातर 2 या 3 का यूज करें, क्योंकि 3 के यूज से आपको बहुत स्पष्ट साफ दिखाई देगा। जैसे मैं देखो। लिख रहा हूँ, देखो आप। ये देखो इधर नाम भी ये देखो, ये कुंडी है 2 के हिसाब से, जैसे कम गैप के लिए ये देखो कम गैप आ रहा है, देखो, कम अब ये गैप आ देखो, रहा है। अब बहुत ज़्यादा आ रहा है गैप। देखो ये गैप एकदम परफेक्ट है। तो ये देखो भाई टाइपिंग कर रहा है। आपको इस हिसाब से गैप रखना है, जैसे कि आपको आगे पढ़ने वाले को भी ध्यान रखे कि क्या लिखा हुआ है। ये देखो ये भाई ने लिख दिया है और ये पेज इधर डाल दिया है। और भाई ये किसके लिए, इसके लिए कौन सा यूज होता है? भाई इसका यूज है ना, जैसे देखो अब ये ज़्यादा ऊँचे रखेंगे ना, तो एक से बहुत है ना फीके दिखाई देंगे, मतलब बहुत फीका फीका कलर सब देगा। ठीक है। और ये देखो ज्यादा गहरे के लिए क्या करें? गहरे के लिए आपको इसको पूरा नीचे रख देना है। अच्छा, गहरे के लिए पूरा नीचे रख देना है इस मैं आपको कुंडी बता रहा को। हूँ, जैसे देखो ये PS। ये देखो ये गहरा आ रहा है, पहले फीका था भाई, अब गहरा आ रहा है। ये मैं आपको जूम करके बता रहा हूँ। और ये जो अक्षर है, और ये खोल सकता है क्या भाई, ये वाला डब्बा? हाँ ये खोल भी सकते हैं आप। जरा खोल के देखो। ये देखो भाई, ये क्या है भाई? ये होता है रिबन। रिबन। अगर रिबन खत्म हो जाए तो क्या करे भाई? रिबन खत्म होने के बाद है ना, आपको ये दोनों देखो ऐसे पकड़ के यस, इसको ऐसे निकाल देना है। निकाल देना बाहर। हाँ, फिर क्या आपको करना? स्टेशनरी से दूसरे रिबन लाकर वापस इधर डाल देना है। अच्छा, रिबन डालने ये की रिबन होती है भाई। रिबन हाँ। खत्म होने के बाद यहाँ से कुंडी को ऐसे निकालना है, कुंडी निकालने के बाद वापस ऐसे। रिबन डालने का सही तरीका है, जैसे देखो, आपको सबसे पहले इसको ऐसे पकड़ के, सबसे पहले आप इसमें डालो, इसको ऐसे करके इसके अंदर डाल के फिर इसके अंदर डालो और फिर इसको इसमें। अच्छा भाई, ये किसके लिए, ये वाली? इसको जैसे स्क्रॉल करने के लिए। इसको जैसे आप देखो, मैं यहाँ पर कुछ टाइप कर रहा हूँ, जैसे अच्छा वापिस, जैसे उधर से वापिस इधर आ गई मशीन। ये वाला हाँ। पूरा इधर आ गया। जैसे कि ये भाई आपको ऐसे ही दिखाएगा, देखो ये इधर से टाइपिंग करके दिखा दो। ये भाई टाइपिंग कर रहा है। ये जैसे धीरे धीरे इधर आ रही है, देखो। अब इसका ये scroll का देखो, आप ये देखो। इसको देखो ये पूरी लाइन पूरी हो गई है। इसके बाद स्क्रॉल के अब ऐसे देखो, ये अपना पूछता जाएगा। देखो ये देखो, ये पेज ऊपर जा रहा है और इधर इससे वापस- पेज ऊपर, अपना पेज ऊपर जाएगा। ये देखो, एक बार और दिखा भाई। ये देखो। और भी इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल कंप्यूटर एंड टाइपराइटर ज्ञान को सब्सक्राइब करें। देखो ये मेरा फर्स्ट ब्लॉग है, तो प्लीज़ वीडियो को आगे से आगे शेयर करें और वीडियो को प्लीज़ लाइक करें, जिससे मुझे नेक्स्ट ब्लॉग बनाने में मुझे हेल्प मिले। और क्या क्या काम होता है इसमें? देखो इससे देखो, अब ये स्मॉल लेटर लिख रहे हैं। देखो हर लेटर स्मॉल हो रहा है, इसको स्मॉल बड़ा मतलब ये कैप्स लेटर। देखो ये हाँ। ये दो कुंडी दी है, ये अब वाला। इसको बड़ा का इन अक्षर को बड़ा करने के लिए कैप्स लॉक दबाना है। फिर आप देखो, ये देखो हर अक्षर बड़ा दिखाई दे रहा है। अब ये बड़ा दिखाई दे रहा है। और छोटा करने के लिए इसको वापस इसको ऐसे दबा दो, वापस ये ऊपर अपना कर खुल दीजिए। जाएगा। और फिर देखो ये ठीक है भाई, तो वीडियो यहाँ पे ख़त्म करते हैं।
धन्यवाद भैया आपको। कैसे आई हमारे चैनल में?